अब इसकी पूजा होगी। मम्मी तैयारी कर रही है। मम्मी का पूजा अर्चना शुरू। ऊपर करना, ऊपर लगाना है क्या? सामने लगाओगे? ऊपर लगा देना। स्वस्तिक बन रहा है यहाँ पे। चावल चावल अंदर ना चले जा, आराम से ग्रिल में ही। कोई आता है तो ऐसा पूजा करते हैं। हाँ सही गरम करिए भाई। चलो बाकी मम्मी कर देंगे। थोड़ा बहुत पानी चढ़ा दो हल्का हल्का, बस। भरोसा नहीं है, तुम पानी डाल दो लोटा लेके इस पे। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अभी सब्सक्राइब करें।